लड़की इस पुलिस वालों को कुछ कह रही थी, तभी उसका पति आ जाता है और कहता है यहाँ पे क्या कर रही है, चल अंदर चल। तभी ये लड़की अपने कपड़े को उठाकर दिखाती है जिसमें हेल्प लिखा हुआ था और वह चली जाती है। तभी ये पुलिस वाला उस आदमी से पूछता है तुम्हारा फ्लैट नंबर कौन सा है, तो आदमी कहता है 102 कहकर चला जाता है। फिर ये पुलिस वाला चोरी चुप के उसके घर के अंदर चला आता है तो देखता है इन दोनों एक साथ बैठे हुए थे। तो ये दोनों कहते हैं तुम आए हो तो सिंघम बनकर, लेकिन इन कैमरों के नजरों में तुम चोर हो। तुम्हारे पास एक रास्ता है, अगर तुम बचना चाहते हो तो हमें 10 लाख रुपए दे दो और अपनी जान, अपनी नौकरी और अपनी इज्जत बचा लो। फिर पुलिस वाले ने जो किया उसे देखकर आप चौंक जाएंगे, लेकिन उसे देखने से पहले श्री राम जी के नाम लेकर वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले। फिर ये पुलिस वाले के साथ साथ उसकी पूरी टीम आ जाता है और इन दोनों को गिरफ्तार करके जेल ले जाता है।